हमारे क्लाउड किचन का डीप फ्रीजर खराब हो गया था। असल में उसके कंप्रेशर में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ गई थी। यार बात क्या है कि जब मैंने क्लाउड किचन स्टार्ट किया था तो मेरे पास इतने ऑप्शंस नहीं थे, तो फिर मैंने घर का ही अपना जो मेरा घर का डीप फ्रीजर था वो मैंने क्लाउड किचन में ला के रख दिया। लेकिन यार वो खराब होने लग गया तो हमें नया डीप फ्रीजर लाना पड़ेगा। तुरंत यार हम लोग क्लाउड किचन पे पहुंचते हैं, फटाफट से अपने सारे ऑर्डर्स प्रिपेयर करते हैं। यार देखो डीप फ्रीजर तो आ जाएगा लेकिन ऑर्डर्स पहले प्रिपेयर होना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कस्टमर सेटिस्फैक्शन इज द फर्स्ट प्रायोरिटी फॉर अस। चलो यार अब मैं मिलता हूँ आपसे